150 और डिस्चार्ज प्रेशर होता है दोस्तों 300। ठीक, और ये देखिए एम्पियर ले रहा है। स्वागत है आप सभी का एक और वीडियो में। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि स्प्लिट एसी में इंडोर में आवाज़ आए तो क्या दिक्कत हो सकता है ब्लोअर के पास भी। ठीक है, तो वीडियो अच्छा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को। उम्मीद करता हूँ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाल बटन दबा दोस्तों। ठीक है, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए। इसमें मतलब और भी चीज़ मैं करूँगा, जो भी प्रॉब्लम का सारा सॉल्व करूँगा। ठीक है, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए। इसमें इंडोर में आवाज़ आ रहा है वो भी सही करूँगा। ठीक है, चलिए वीडियो देखते हैं। अभी देखता हूँ सर। तो देख सकते हैं वर्लपूल कंपनी का इंडोर यूनिट है और ये आवाज़ कर रहा है दोस्तों। ठीक है, तो इसी को मैं सही करूँगा, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए। और इसका ब्लोअर आवाज़ कर रहा है ये। तो देखिए मैं ब्लोअर खोला हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पर ब्लोअर चल रहा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक पेच होता है लगा हुआ। ठीक है, जिसकी वजह से पूरा खोलना पड़ा। ये देख सकते हैं, अभी मैं दिखाऊँगा आपको। वो पेच क्या है दोस्तों, प्लास्टिक में आ रहा था। ठीक है, देख सकते हैं पूरा खोलना पड़ गया इस आवाज़ के कारण। तो मैं दिखाता हूँ अभी कि कौन सा वो पेच है जिसकी वजह से ये आवाज़ आ रहा था। तो अभी मैं रोकता हूँ इसको। दोस्तों मैंने ब्लोअर थोड़ा घसकाया यहाँ से ताकि आवाज़ मतलब ना आया। और प्लास्टिक में जो इसका जो पेच ये देख सकते हैं अभी रुकने वाला ये पेच प्लास्टिक में दोस्तों यहीं पर आ रहा था, जहाँ पे मेरा उंगली गया है दोस्तों वहीं पर आ रहा था ये। तो देखिए ब्लोअर रुका। ठीक है, और ये पेच है ना दोस्तों, ये पेच है दोस्तों, ये प्लास्टिक के पास आ रहा था। देख सकते हैं मेरा उंगली वहाँ पर आ रहा था, तो इसलिए मैं ब्लोअर थोड़ा खसका दिया हूँ दूरी पे और ये आवाज़ आना बंद हो गया। ठीक है, तो वापस मैंने प्लास्टिक लगा दिया, देख सकते हैं, और ये चल रहा है और कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। अब आवाज़ भी आ रहा होगा आपको, कितना नॉर्मल आवाज़ है। इसके अलावा दोस्तों देख सकते हैं इस एसी में ना यहाँ पे लीकेज भी है। ये देखिए यहाँ पर बबल देख सकते हैं दोस्तों। तो ये बबल भी सही करूँगा और उसमें गैस डालना है मुझे। तो आवाज़ आ रहा था, आवाज़ तो सही कर दिया, जो कि इंडोर के ब्लोअर से आ रहा था, जो नट आ रहा था मतलब प्लास्टिक में। ठीक है, और उसके बाद ये लीकेज मिला है जब मैं प्रेशर डाला हूँ इसमें। तो ठीक है दोस्तों, तो मैं इंडोर यूनिट उतारूंगा नहीं, मैं लगे लगे रिपेयर करूंगा कैन से वो भी। ठीक है, ब्लू लैम्प बोलते हैं जो भी बोलते हैं, या एलपीजी से। तो देखिए दोस्तों मैं इस प्रकार से इसको रिपेयर कर दिया हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे। और नीचे देख सकते हैं दोस्तों मैंने कपड़ा भिंगा भिंगा के लगा दिया था। ठीक है, ये ब्यूटेन गैस है एलपीजी का, जो मैंने उसी से रिपेयर किया है दोस्तों। प्लास्टिक वगैरह कुछ भी नहीं जला। चलिए गैस डालते हैं अब। गैस डाल रहा हूँ मैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था कि इसमें इंडोर में आवाज़ आ रहा था, आवाज़ सही किया हूँ। उसके बाद मैंने उसमें एक लीकेज दिखा था तो लीकेज सही किया हूँ। और ये 22 नंबर का गैस रिफ़िल किया हूँ दोस्तों। देख सकते हैं ये 55-60 PSI जाता है R22 में बैक प्रेशर। ठीक है, और स्टैंडिंग प्रेशर होता है 22 नंबर में 150 और डिस्चार्ज प्रेशर होता है दोस्तों 300। ठीक, और ये देखिए एम्पियर ले रहा है 7-8 एम्पियर ले रहा है। 1.5 टन का एसी दोस्तों, तो इसका एम्पियर इतना ही होता है। ये सिलेंडर है मेरा, और दोस्तों ये सेक्शन का पाइप है, यहाँ से रिटर्न अच्छा खासा आ रहा है। तो गैस पूरा कंप्लीट कर दिया मैंने। तो ये सिलेंडर बंद करना भाई ज़रा। एक फोटन जा वाल की कहाँ गया ये रहा वाल की। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दिए दोस्तों। मुझे आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है, तो और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाऊंगा मैं आप सभी के लिए। इससे खुलता है। ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, लाल बटन है वहाँ पर। ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब्सक्राइब कर दिए होंगे। देख सकते हैं ये सिलेंडर बंद कर रहा है, तो ये बंद हो गया। ठीक है, अब इसमें जो बचा है इसमें, तो इसको मैं और डाल देता हूँ। ये देखो, देख सकते हैं ये आउटडोर है, इसका चल रहा है ये काफ़ी अच्छा खासा। और रिटर्न भी आ रहा है यहाँ से, इसे रिटर्न देखते हैं। ठीक है, रिटर्न सही से नहीं आएगा इस पाइप से, तो क्या होगा कि एसी कूलिंग सही से नहीं करेगा अंदर में। लेकिन रिटर्न अच्छा खासा आ रहा है, तो ये काफ़ी अच्छे से हो चुका है। तो चलिए एम्पियर निकाल देते हैं। ठीक है, इसको लगा देता हूँ। तो घर जाके सूत रहता है, नहीं तो छुट्टी रहा होगा तो कुछ देखा ही नहीं होगा। ये गैस चार्जिंग मैंने कंप्लीट कर दिया है। एम्पियर 7 ले जाता है। 1.5 टन के एसी में दोस्तों 7 एम्पियर होता है। ठीक है, चाहे वो किसी कोई सा भी गैस पड़े उसमें, ये मीटर नहीं रखता। इधर दिखाना भाई, तू एक ही चिपका कर रखेगा तो चलेगा।
तो ये वाल से निकाल देते हैं, इसको सेक्शन का वाल बोलते हैं, ठीक है, या हाफ का वाल बोलेंगे। ये डिस्चार्ज का मैं नया वाल लगाया हूँ इसमें, ठीक है। तो ये हो गया, और ये डेड नट लगा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। ये डेड नट लगा दिया हूँ मैं, ठीक है। तो ये कंप्लीट कर दिया मैंने गैस चार्जिंग। आपने देखा होगा इंडोर में लीकेज था, जब मैं उसको मतलब रिपेयर कर रहा था तो वहाँ पे ऑयल दिखा मेरे को। जब मैं चेक किया हूँ प्रेशर डाल के तो वहाँ पे लीकेज था। तो ये हो गया। तो ये कंप्लीट हो चुका है। इसके नीचे है ये आउटडोर, ठीक है।